तो आज किसे रोस्ट करना है आओ देखते हैं। 20 की स्टिंग 30 का तेल, खत्म हो गया 50 रुपए का खेल। चलो फिर धक्का मारो। 30 रुपए का लड़का 20 रुपए का बाइक, चच्चा के निकले चूचे, अब दिक्कत तो दे दो भाई। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। क्या छपरी जैसे गाड़ी चला रहे हो तुम लोग? हेलमेट का है तुम्हारा? गाड़ी जब्त होगी तुम्हारी। हाँ तो रख लो गाड़ी, हमारे पास दूसरी गाड़ी है। वहाँ पर तेल के पैसे नहीं थे और यहाँ पर गाड़ी दे दी और चपरी डांस भी कर ली। कोई मेरे मुंह पर चूचे मारो मारो। रॉकस्टार भाई मैं मारूं। खुद के दांत होंठों से बाहर सलाम डाल रहे हैं, वो किसका चूचा मारेगा।